लाइन ओके है, बल्ब खराब है। एलईडी बल्ब का कैप खोलेंगे। इसका ड्राइवर खराब है और एलईडी भी खराब है। पुराना एलईडी हटाकर हीट सिंक भी हटाएंगे। उसके बाद ड्राइवर सर्किट निकालेंगे। फिर 2 तार लेकर कैप पर सोल्डरिंग कर लेंगे। अच्छी तरह सोल्डरिंग कर लेने के बाद दोनों तारों को ऊपर करेंगे। फिर नया एलईडी किट डालेंगे। फिर एलईडी के दोनों पॉइंट पर सोल्डरिंग करेंगे। फिर कैप से ढक देंगे। एलईडी बल्ब ओके।